ताज्या न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर वर क्लिक करा उल्हासनगरच्या नेहरू चौक चा रहिवासी क्षेत्रात देशी दारूच्या दुकानाला परवानगी दिल्यानं नागरिकांमध्ये आक्रोश निर्माण झाला होता स्थानिक रहिवाशांनी स्थानिक माजी नगरसेवक राजेश वदारिया यांच्या नेतृत्वात खासदार श्रीकांत शिंदे यांची भेट घेऊन निवेदन दिलं होतं अखेर हा देशी दारूच्या दुकानाचा परवाना रद्द करण्यात आलाय उल्हासनगर कॅम्प दोनच्या नेहरू चौक परिसरातील बॅरेक क्रमांक पाचशे एकवीस जवळील संतोषी माता नगर आणि हनीमून कॉटेज या परिसरात देशी दारूच्या दुकानाला परवानगी देण्यात आली होती या ठिकाणी रहिवासी क्षेत्र असल्यानं याचा वाईट परिणाम येथील मुलांवर होणार होता त्यामुळे परवाना तात्काळ रद्द करण्यात यावा अशी मागणी येथील रहिवाशांनी खासदार श्रीकांत शिंदे यांच्याकडे केली होती खासदार शिंदे यांनी सुद्धा तात्काळ संबंधित विभागाला सूचना देऊन रद्द करण्याचे आदेश दिले होते ती प्रक्रिया पूर्ण झाल्यानं आज स्थानिकांनी जल्लोष करत या प्रकरणात मदत करणारे स्थानिक नगरसेवक राजेश यांचा सत्कार करत आभार मानले काफी दिनो से मराठी पाडा और हनीमून काटेज परिसर मे एक देशी कंत्री बार खुलने की तयारी हो रही थी जिसका सभी महिलाओं बच्चों बुजुर्गों का सबका विरोध था तो वो मेरे पास आए मैं उनको पहले आमदार कुमार अलानी जी के ऑफिस में लेके गया उनसे निवेदन किया उन्होंने कलेक्टर साहब से बात की उसके बाद हम डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जो हमारे खासदार हैं मैं इनको उनके पास लेके गया उन्होंने ऊपर डॉक्टर सूर्यवंशी जो वहाँ के आयुक्त तो हैं एक्साइज के उनको फ़ोन किया और उनको कहा कि ये जो कंतरी बार है नहीं खोलना चाहिए किसी कारणवश अभी ये जो तीन दिन की छुट्टी थी छब्बीस सत्ताईस अट्ठावीस की वो छुट्टियों को देखते हुए उन्होंने ये कंत्री बार खोल दिया था तो फिर से सभी महिलाओं पुरुषों बच्चों को साथ में लेकर मैं श्रीकांत चंदे जी से मिला आमदार जी से मिला तो उन्होंने उसी समय सूर्यवंशी साहब को फ़ोन करके बताया कि यहाँ पर ये रहवासी क्षेत्र है और यहाँ ये कंतरी बार खुल गया है तो उसी समय तुरंत आके एक्साइज़ डिपार्टमेंट ने वो कंत्री बार बंद करवाया है मैं आमदार श्री कुमार एलानी खासदार डॉक्टर श्रीकांत शिंदे का बहुत धन्यवाद कहता हूँ मन से उनका आभारी हूँ कि उन्होंने ये पूरे पाड़े को एक नई जान दी है नया विश्वास दिया है कि उनका आज एक विश्वास आया है कि हाँ हमारे खासदार हमारे आमदार हमारे कभी भी दुख और सुख में हमारे साथ में खड़े रहेंगे जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और दिल से धन्यवाद करती हूँ जो हमारे एरिया में जो हनीमून कॉटेज में जो प्रॉब्लम थी कंट्री बार खुलने वाला था उसके लिए हमारे को बहुत साथ दिया सर ने और कंट्री बार बंद करवाया उनका लाइसेंस यहाँ से कैंसिल करवा के दूसरे जगह कहाँ भी किया हमें नहीं पता लेकिन हमारा सर ने बहुत साथ दिया हमें हर प्रॉब्लम से उन्होंने साथ में थे हमारे जहाँ भी हम गए सब सब जगह पे साथवें थे तो मैं सर का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि हर पल हम एरिया के साथ थे और उन्होंने हमारी बहुत सहायता की इसके लिए मैं धन्यवाद करती हूँ इतना देसी बार दुकान चालू होना होता त्यामध्ये आम्हाला पूर्ण सपोर्ट आमच्या सरांनी राजेश वगैरे केला जिथं पाहिजे तिथे आमच्या टायमाला पळून आले काय खासदार साहेबांशी आम्हाला भेट करून दिली त्यानंतर आमदार साहेबांकडे घेऊन गेले आणि सगळं सहयोग दिला म्हणजे सकाळी म्हणलं तर सकाळी येत होते सात वाजता उठून की चला कुठं मिटिंग आहे सगळं आम्हाला सहकार्य केलंय पूर्ण आम्ही त्यांचे आभार आहेत बंद झालं खुश आहे एकदम खुश आहे आणि त्याच्यामध्ये तुमच्या पत्रकार लोकांनी पण आम्हाला सपोर्ट भरपूर केलेला आहे पत्रकारांचा पण आम्हाला आभार मानायचं आहे बैरक नंबर पांच सौ इक्कीस में मराठा पाड़ा में रहते और हनीमून कॉटेज मराठी कॉटेज में ये दोनों एरिया हमारा ही है हमारे इधर कंट्री बार खुलने वाला था तो हम लोगों ने कंप्लेट किया था वद्रिया सर के पास भी आए थे एमएलए कुमार ऐलानी के पास भी गए थे और खासदार साहब के पास भी गए थे पर हम लोग जिधर जिधर गए सबसे पहले हमारे नगर सेवक जी वद्रिया सर जी हम सब के हमारे साथ में थे और हम लोग सबका मतलब वद्रिया सर का भी धन्यवाद करते हैं और खासदार साहब का भी धन्यवाद है और कुमार आयलानी सर का उनका भी हम लोग सब आभारी हैं सर आले होते सर ने सगड़े काम के लिए काय काय समस्या का होती तुमची आमचे ते दारू चाय कंट्री बार साठी होती मग त्याचे सगळे सॉल्व्ह करून ठेवली सर ना धन्यवाद आहे आमच्या ब्युरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा